स्टूडेंट चैप्टर टू दैट इज सॉल्यूशन एंड एज यू नो देर आर थ्री सेक्शन इन सॉल्यूशन पार्ट वन दैट इज कंसंट्रेशन पार्ट टू दैट इज हेनरीज लॉ एंड राउल्स लॉ एंड पार्ट थ्री दैट इज कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज सो वी ऑलरेडी कंप्लीटेड न्यूमेरिकल बेस्ड ऑन टू सेक्शन नाउ टुडे we are going to start numerical based on part 3 and that is colligative property ab colligative property basically kya hai fir se main aapko ek idea de do usme aapko do practical karne hote hain one based on pure solvent like water okay to pure water ka aap vp find karo vp means vapor pressure then boiling point then freezing point then osmotic pressure pure solvent ka nahi hota okay matlab zero clear ye thoda alag hai baad mein second jo practical hote hai wo aapko kaise karne hai after adding solute okay so after adding solute fir se sare practical aapko repeat karna hai vp boiling point freezing point and osmotic pressure तो रिजल्ट जो है उसमें वेरिएशन आता है सम पैरामीटर इंक्रीज एंड सम पैरामीटर डिक्रीज आफ्टर एडिंग सॉल्यूट सो इन केस ऑफ वेपर प्रेशर दैट विल डिक्रीज यस बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज फ्रीजिंग पॉइंट डिक्रीज एंड ओपी दैट इज इंक्रीज क्लियर और व्हाटएवर चेंज टेक प्लेस व्हाटएवर चेंज चेंज मींस हायर माइनस लोअर दैट इज नोन एज कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी But first and last is something different. First is not only change. You have to consider relative change. Or you can say relative decrease in vapor pressure. Clear? Or last is that is simply you have to say osmotic pressure of solution. Not changing osmotic pressure. Kyunki pure ka OP hota hi hai. So again I repeat. First and last something different. Okay? So aaj hum फर्स्ट जो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है उसके न्यूमेरिकल को कैसे सॉल्व करने हैं वो डिस्कस करते हैं ऑलरेडी हमने डिस्कशन कर लिया है इलस्ट्रेशन और इंडेक्स में फिर भी कुछ आंसर जो है वो एग्जैक्ट नहीं आ रहा है वो भी मैं आपको बता रहा हूं तो आज हम वो भी डिस्कशन कर लेंगे कि फर्स्ट कॉलिगेटिव के सम कैसे सॉल्व करने हैं क्लियर तो सबसे पहले उसकी फॉर्मूला पता होनी चाहिए And second thing, whatever change take place in that situation, solute is responsible. It means it amount is responsible present in solution, which is known as concentration. So keep it in mind. In all formulas of colligative property, you see left side colligative property and right side that is one of the method to represent concentration always. In first property mole fraction in second molality in third again molality and fourth molarity to clear ho gaya okay to sabse pehle main aapko batau kaise isko solve out karna hai to first property hamari hai relative decrease in vapor pressure to uski formula hai p1 naught minus p1 ye jo part hai that is only decrease in vapor pressure okay p1 that is vapor pressure of pure solvent means without adding solute and p1 after adding solute okay so p1 will decrease compared to p1 naught this term is not colligative property but you have to mention p1 naught as a denominator and the whole term is known as colligative property so this is very important okay relative that is compulsory aur yahan pe aayega equal clear इक्वल के बाद यहां पे आता है x2 टू स्टैंड्स फॉर सॉल्यूट एंड वन फॉर सॉल्वेंट सो x2 इनटू y इन जनरल क्लियर ये आपको पता है नाउ वी कंसीडर ओनली आइडियल सॉल्यूशन सो वी हैव टू टेक i इज इक्वल टू 1 ऑल न्यूमेरिकल बेस्ड ऑन आइडियल सॉल्यूशन चलो आगे बढ़ते हैं ओरिजिनल फार्मूला आपको पहले लिखनी है कोई भी न्यूमेरिकल आप सॉल्व करते हो फर्स्ट यू हैव टू राइट ओरिजिनल फार्मूला
That is based on theory. Clear? Okay. So original formula must be in terms of concentration. Which method? Mole fraction. Clear? Okay. उसके बाद आपको step wise नीचे आना है. तो सबसे पहले P1 naught minus P1 upon P1 naught is equal to mole fraction means what? Mole upon total mole moles of solute upon total and here I is equal to 1. Reason this is ideal solution. If solute is not mentioned then you have to consider ideal. Okay. Now again N2 means what? Double D2 by M2. अभी एक step हम नीचे जा रहे हैं. Mole is mass upon molar mass. Yes. Here again double D2 M2 plus double D1 M1. Normally हम यहां तक आते हैं. Mole fraction, mole and mass. Okay. अब normally पुरानी जो हमारी textbook थी उसमें ये जो फॉर्मूला है दैट इज एप्लीकेबल फॉर ओनली डाइल्यूट सॉल्यूशन. इन दैट केस ये जो टर्म है इसको हम क्या कर देते थे? निगलेक्ट कर देते थे ए टर्म को, मतलब कंपेयर टू एन वन. और ये फॉर्मूला बाद में इजी हो जाती थी, उसका सिंप्लीफिकेशन जो था वो इजी हो जाता था. अब नई टेक्स्ट बुक में एक प्रॉब्लम है, जो आंसर आए है उसमें टर्म को निगलेक्ट नहीं किया है. अब निगलेक्ट नहीं करेंगे तो जो कैलकुलेशन है दैट बिकम्स मोर कॉम्प्लेक्स, आप बोर हो जाओगे. तो मैंने थोड़ा शॉर्ट आउट किया है. ठीक है, तो उसके लिए हमें थोड़ा नीचे आना पड़ेगा, थोड़ा मैथ्स यूज करना पड़ेगा. तो सबसे पहले पूरी फॉर्मूला को इन्वर्स कर लो, मतलब P1 नॉट है उसको ऊपर ले लो और ये टर्म को नीचे ले लो. क्लियर? सेम कॉन्सेप्ट हियर, डबल यू टू एम टू प्लस डबल यू वन एम वन अपॉन डबल यू टू अपॉन. Clear? और फाइनली क्या करना है, P1 naught अपॉन P1 naught माइनस P1 इज इक्वल टू, सिंपल मैथ्स, ये जो डिनोमिनेटर है उसको दो पार्ट में डिवाइड कर दो. ए टर्म इसके नीचे भी रहेगा ना और इसके नीचे भी रहेगा, डिवाइड करना है, सेपरेट स्प्लिट कर दो, ये तो 1 हो जाएगा. तो यहाँ पे हो गया आपका 1 प्लस. अब इसके नीचे ये रहेगा, सो डबल ई वन अपॉन एम वन इनटू ये डबल ई टू यहाँ पे रहेगा और एम टू ऊपर आएगा, बस ऐसे ही तरह सिंपल. क्लियर? इसको मोल फॉर्म में भी आप कन्वर्ट कर सकते हो, 1 प्लस ए डबल ई वन अपॉन एम वन क्या है, मोल्स ऑफ सॉल्वेंट मास अपॉन मोलर मास एंड दैट इज एन वन अपॉन अपॉन क्या हो जाएगा, ए टर्म क्या है देखो, मास नीचे बोले तो ए टर्म हो जाएगा आपका एन टू हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा. और फाइनली इसको ऐसे भी लिख सकते हो, n2 plus n1 upon n2 ऐसे. यहां तक जाएंगे, मतलब ऐसे बहुत शॉर्ट आउट कर सकते हो, अभी यहां तक हम रहते हैं. तो इस बेस पे आपको थोड़ा सोचना है. क्लियर? ओके, चलो आप आगे बढ़ते हैं. अब कोई भी न्यूमेरिकल आप सॉल्व करते हो तो यहां तक तो आप चले ही जाओ, फिर यहाँ पे वैल्यू रख लिए तो अपने आप आंसर निकल आएगा. अब ए टर्म फिर से एक बार देखो, P1 नॉट दैट इज वेपर प्रेशर ऑफ प्योर सॉल्वेंट, वेपर प्रेशर ऑफ सॉल्यूशन, मास ऑफ सॉल्वेंट, मोलर मास ऑफ सॉल्वेंट, मास ऑफ सॉल्यूट एंड मोलर मास ऑफ सॉल्यूट. क्लियर? ओके, अब हम वन बाय वन न्यूमेरिकल चेक करते हैं. तो सारे न्यूमेरिकल मैं यहाँ नहीं करवाने वाला हूँ, मैं आपको बस हिंट दे रहा हूँ और बाकी जो भी काम है आपको खुद करना है. क्लियर? तो सबसे पहले ज्यादा नहीं है, 4 या 5 न्यूमेरिकल है. सबसे पहले बात करेंगे 2.15. सबके पास टेक्स्ट बुक है तो देख लो. एन एक्वस सॉल्यूशन ऑफ 2% नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट, 2% लिखा है. अब परसेंट के दो मीनिंग होते हैं, बाय मास एंड बाय वॉल्यूम. By mass है तो W by W होगा, by volume है तो W by V होगा. यहाँ पे density नहीं दी है तो यहाँ पे W by W रहेगा. Okay, by mass. तो solution जो दिया है उसका concentration दिया है 2% W by W and exert pressure of 1.004 bar. तो ये जो solution है, ये solution है उसका आपको VP दिया है और solution का VP means P1 that is 1.004 बार.
और मेंशन किया है ये जो वीपी है दैट इज एट नॉर्मल बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर, मतलब ये जो आपको दिया है दैट इज एट 100 डिग्री का दिया है, तो इसका डायरेक्ट मीनिंग हो गया आपका पी वन नॉट अपने आप फिक्स हो जाएगा। मुझे बताओ वाटर का वीपी 100 डिग्री पे कितना होता है, दैट इज 180 एम, लेकिन आपको बार में लिखना है तो बार में थोड़ा आंसर वन से ज्यादा होता है 1.013 बार, क्लियर होना चाहिए। वन जो है वो एटीएम में याद रखना और 760 जो होता है वो एमएम में होता है, क्लियर, मतलब ये जो पार्ट है दैट इज इंपॉर्टेंट, स्टूडेंट को ये पता होना चाहिए। और थियोरी में मैंने बताया था वाटर जब बॉइलिंग पॉइंट पे होता है मतलब 100 डिग्री पे होता है तब उसका वीपी 180 एम हो जाता है, वही तो उसकी डेफिनेशन है। When VP of water becomes 180 m, that temperature is known as boiling point. सबको पता है, okay? तो एक बहुत important है। तो P1 भी आपको दे दिया, P1 not आपको पता होना चाहिए, और इसमें आपको find करना है, what is the molar mass of the solute? Molar mass of the solute का meaning है, we have to find out M2. Clear? Okay. अब इसको हम solve कैसे करेंगे? तो सबसे पहले मैंने पहले ही आपको बता दिया है, ये सब लिखने के बाद ओरिजिनल फॉर्मूला आपको लिखनी है। हाँ वन मिनट, ये 2% का मीनिंग क्या है वो भी क्लियर होना चाहिए। तो 2% का मीनिंग अब क्लियर होना चाहिए इन 100 ग्राम सॉल्यूशन, इन 100 ग्राम सॉल्यूशन 2 ग्राम सॉल्यूट एंड 98 ग्राम दैट इज solvent. So we have mass of solute as well as solvent. So mass of solute that is W2 and mass of solvent that is W1. Clear? Okay. अब क्या करना है? Start from here. अब आपको यहाँ से direct इधर आना है. तो first of all write down original formula, then convert into mole, then mass upon molar mass, then take inverse and finally you have this formula. और एक फॉर्मूला के बाद आपको वैल्यू रखनी है। सो पी वन नॉट दैट इज 1.013 अपॉन पी वन नॉट 1.013 माइनस 1.004 वन प्लस W1 दैट इज 98, ओके M2 यू हैव टू फाइंड आउट M2 अपॉन M1 molar mass of solvent that is water ka molar mass 18 and W2 that is 2, clear? So by this way you can find out M2 that is gram per mole, clear? To is base pe aapko numerical solve karna hai. Yaad rakhna concentration ki koi method yahan pe hogi to uska meaning nikalna hai aur aana hi chahiye, yaad hai na conclusion 5% वाला, 1%, 5%, whatever, तो एक clear होना चाहिए, okay? और यहाँ तक तो आई जाना है, और finally इसमें value रखनी, बस, तो आपको textbook में जो answer दिया है, वो exact answer आपको मिल जाएगा, is it clear? Thank you very very much, चलो आगे बढ़ते हैं, ये 2.15 है, चलो अब 2.15 के बाद, देखते हैं कौन सा numerical है, 2.15 के बाद जो न्यूमेरिकल दिया है वो है 2.15 के बाद जो न्यूमेरिकल है दैट इज 2.17, यस 2.17 में जो सॉल्यूशन दिया है दैट इज 1 मोलल एक्वस सॉल्यूशन, 1 मोलल लिखा है, इट मींस कंसंट्रेशन जो दिया है वो मोलारिटी में दिया है। नाउ वेपर प्रेशर ऑफ वाटर इज गिवन, वेपर प्रेशर ऑफ वाटर मींस P1 नॉट इज गिवन, यस हियर P1 नॉट इज गिवन प्योर विदाउट एडिंग सॉल्यूट दैट इज 12.3 kilopascal, 12.3 किलो पास्कल एट 300 केल्विन। मेक हैबिट, वी नो वीपी डिपेंड्स ऑन टेंपरेचर, तो जहां-जहां वीपी दिया होगा वहां पे टेंपरेचर दिया होगा और वो टेम्परेचर विदाउट सॉल्यूट और विद सॉल्यूट दोनों में सेम होना चाहिए। देन एंड देन यू कैन कंपेयर वीपी ऑफ सॉल्यूशन एज वेल एज वीपी ऑफ
सॉल्वेंट, ये पता होना चाहिए। ओके तो पी1 नोट दे दिया आपको। कैलकुलेट द वीपी ऑफ सॉल्यूशन, मतलब आपको इसमें पी1 फाइंड करना है, बस सिंपल, सेम टेंपरेचर है तो इतना तो क्लियर होना चाहिए। पी1 का जो हमारा आंसर है दैट इज लेस देन पी1 नॉट, आपका आंसर 12.3 से कम आना चाहिए। और जे डबल में चार ऑप्शन में एक ही ऑप्शन 12.3 से कम है तो वही आपका आंसर होगा, एंड दैट इज कॉन्सेप्ट, नो नीड ऑफ कैलकुलेशन। क्लियर? ओके चलो, वन मोलर का मीनिंग क्या होगा? वन मोलर का मीनिंग वन अपॉन वन, इट मीन्स वन मोलर मीन्स वन मोल सॉल्यूट, वन मोल सॉल्यूट इन वन केजी सॉल्वेंट, और एक्वस लिखा है, इसका मीनिंग होगा कि वो वाटर ही होगा। क्लियर हो गया? तो एक इंफॉर्मेशन को बोलते हैं मीनिंग, और इसीलिए मैंने बताया था कंसेंट्रेशन में डेफिनेशन, फॉर्मूला और मीनिंग पता होना चाहिए, और ये तीन कॉन्सेप्ट आपके क्लियर है तो कंसेंट्रेशन का कोई भी सम आप आराम से सॉल्व कर सकते हो, उसको अप्लाई भी कर सकते हो दूसरी जगह। तो वन मोलर का मीनिंग क्या है पता होना चाहिए, वन अपॉन वन। टू मोलर है तो टू मोल सॉल्यूट इन वन के जी सॉल्वेंट, कुछ लोग बोले टू इन टू, टू बाई टू वन ही हो जाएगा। ओके चलो आगे बढ़ते हैं, फिर से सेम प्रोसेस, इधर आ जाओ, ओरिजिनल फॉर्मूला कन्वर्ट इनटू मोल मास अपॉन मोलर मास, टेक इनवर्स एंड वन प्लस। क्लियर? यहां तक आ जाओ। चलो पी वन नॉट 12.3 अपॉन नीचे 12.3 माइनस पी वन, देन वन प्लस, वन प्लस। अब यहां पे W1 दैट इज मास ऑफ सॉल्वेंट दैट इज गिवन 1 kg, एंड 1 kg मीन्स 1000 अपॉन M1 मोलर मास ऑफ वाटर दैट इज 18। अब यहां पे प्रॉब्लम है, हमारे पास ए भी नहीं है और ए भी नहीं है, सॉल्यूट कौन है वो पता नहीं है, लेकिन ये मास अपॉन मोलर मास है कि नहीं, इनवर्स है लेकिन मास अपॉन मोलर मास है दैट इज मोल, तो मोल इज गिवन, तो यहां पे एक्चुअली इनटू क्या करते हैं, एक्चुअली N2 है, यस N2 है ये पार्ट नीचे, और N2 इज इक्वल टू 1, यहां पे वन कर दो। क्लियर? तो P1 का आंसर आपको आ जाएगा किलो पास्कल में, दैट आंसर मस्ट बी लेस देन 12.3 किलो पास्कल। क्लियर? तो ये सब पता होना चाहिए, तो ट्राई करना, इस बेस पे आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा। ओके नेक्स्ट, ये लिखते रहना, ये लिखना है, उसके बाद यहां से इधर जाना है, पूरा रिपीट करना है, फिर यहां से इधर वापस आना है, यस। इसलिए मैंने कॉमन पार्ट एक बार पहले आपको बता दिया। ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं, 2.70 हो गया आपका। इसके बाद एक है परसेंटेज वाला है, वो भी सिंपल ही है लेकिन इंपॉर्टेंट है, गलती हो सकती है इसमें। गलती हो सकती है, एंड दैट इज 2.18, एंड दैट इज मोस्ट इंपॉर्टेंट है 2.18। अब देखो इसमें क्या लिखा है, कैलकुलेट मास ऑफ नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट मोलर मास इज गिवन, मतलब आपको मास फाइंड करना है सॉल्यूट का, दैट इज W2 फाइंड करना है, मोलर मास आपको दे दिया है M2 दैट इज 40 ग्राम पर मोल, ओके विच शुड बी डिसॉल्व इन 114 ग्राम ऑक्टेन, यस। एक पॉइंट याद रखना, यहां पे जो सॉल्वेंट दिया है दैट इज नॉट वाटर एंड दिस इज ऑक्टेन, सो ऑक्टेन दैट इज अ मेंबर ऑफ अल्किन फैमिली CnH2n+2, तो गलती नहीं होनी चाहिए, ऑक्टेन में आपको पता है कार्बन 8 होता है, ओके and according to carbon hydrogen becomes 8 to 16 plus 2, and that is 18। और ये मैंने फॉर्मूला क्यों लिखी, मोलर मास के लिए, तो इसका जो मोलर मास आप फाइंड करोगे दैट इज m1 12 8 96 plus 18, and that is 114 ग्राम पर मोल, ये सॉल्वेंट है। अब इसमें पॉइंट क्या है वो देखो,
टू रिड्यूस इट्स वेपर प्रेशर टू 80%। इसका मीनिंग हुआ ऑक्टेन का वीपी कुछ था, कितना था वो हमें पता नहीं है, लेकिन सॉल्यूट करने के बाद वो वीपी 80% हो गया। कितना हो गया? 80%। तो रिड्यूस कितना हो गया? 20%। तो इस केस में आपको P1 नॉट एज्यूम कर देना है, P1 नॉट दैट इज 100 ATM, ऐसा ले लो, मतलब प्योर ऑक्टेन का वीपी 100 था, क्लियर, बिकॉज परसेंटेज बेस्ड ऑन 100। तो P1 नॉट आपका 100 है, तो P1 कितना हो जाएगा? यहां पे गलती हो सकती है, हाँ, ऐसा लिखा है कि रिड्यूस टू 80%, मतलब P1 हो जाएगा आपका 80 रह रहा है, 80% रिड्यूस हुआ ऐसा नहीं, वरना P1 20 हो जाएगा, yes. रिड्यूस टू 80%, yes. तो P1 लेना है आपको 80, तो एक गलती नहीं होनी चाहिए, therefore this numerical is most important, okay? इतना लिखने के बाद वापस इधर आ जाओ, क्लियर, मोल फ्रैक्शन, मोल मास इनवर्स 1+, क्लियर, चलो 1+ तक आ जाओ, P1 नॉट कितना लेना है 100, नीचे 100 माइनस 80 इज इक्वल टू 1+, W1 दैट इज मास, W1 दिया होगा, मास ऑफ ऑक्टेन That is given, yes, 114 दिया है, 114, नीचे M1, वो भी 114 ही हुआ, M2 40, और आपको W2 find करना है, so by this way, I think answer becomes 10 gram answer आएगा, okay, तो a most important numerical है, that is 2.18, okay, इसके बाद 2.19 है, 19 से पहले एक छोटा न्यूमेरिकल बता दो आपको जो बीच में है अभी, एंड दैट इज यस 2.34, वो एक बार देख लो, 2.34 एंड दैट इज आल्सो सिंपल न्यूमेरिकल, पढ़ लो एक बार, अपने आप क्लियर हो जाएगा, न्यूमेरिकल में कुछ है ही नहीं, ओके, 2.34 2.34 जो है उसमें 2.34 वेपर प्रेशर ऑफ वाटर इज गिवन, प्योर वाटर आपको दिया है P1 नॉट एंड दैट इज इन mm 17.535 mm एट 293 केल्विन, मेक हैबिट लाइक दिस, वेपर प्रेशर डिपेंड्स ऑन टेम्परेचर, सो व्हेनेवर यू मेंशन वीपी देन कंपलसरी यू हैव टू मेंशन टेम्परेचर लाइक दिस, ओके, कैलकुलेट द वीपी ऑफ वाटर एट 293 केल्विन व्हेन 25 ग्राम ऑफ ग्लूकोज इज डिसॉल्व इन 450 ग्राम ऑफ वाटर, इट मींस यू हैव टू फाइंड आउट P1 वेपर प्रेशर ऑफ वाटर आफ्टर एडिंग सॉल्यूट एट सेम कंडीशन 293, अब कितना ग्लूकोज डाला दैट इज मेंशन W2 दैट इज 25 ग्राम, अब ग्लूकोज का मोलर मास सबको पता है 180 ग्राम पर मोल, एंड व्हाट अबाउट वाटर दैट इज सॉल्वेंट W1 दैट इज 450 ग्राम और M1 मोलर मास ऑफ वाटर दैट इज 18 ग्राम पर मोल, क्लियर, तो सिंपल न्यूमेरिकल है, मतलब सारी इंफॉर्मेशन आपको दे दी है, कंसेंट्रेशन नहीं दिया है, डायरेक्ट दे दिया है कि W1 क्या लेना है, W2 क्या लेना है, ओके, स्टार्ट कहां से करोगे, यहां से करना, क्लियर, और बाद में इसमें वैल्यू रख देना, आंसर आ जाएगा, एंड योर आंसर मस्ट बी लेस देन 7.535 mm, क्लियर होना चाहिए, ओके, तो 2.34 दैट इज वेरी वेरी सिंपल, and the last numerical and most important that is 2.19, yes, 2.19 pe important hai, chalo 2.19 mein kya hai dekhte hain, jo hai usme aapko ratio lena padega, okay, 2.19 yes,
मोस्ट इंपॉर्टेंट 2.19। तो सबसे पहले क्वेश्चन बड़ा अच्छी तरह, अ सॉल्यूशन कंटेनिंग 30 ग्राम ऑफ नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट, इसमें दो केस है। पहला है केस वन, सॉल्यूट डाला हुआ है 30 ग्राम, दैट इज WT2, दैट इज 30 ग्राम सॉल्यूट इज डिसॉल्व एग्जैक्टली इन 90 ग्राम ऑफ वाटर। सो वाटर ले लिया WT1, दैट इज 90 ग्राम, दैट इज H2O। ओके, वाटर वेपर प्रेशर बिकम्स 2.8 किलो पास्कल, तो सॉल्यूशन का वीपी दिया है 2.8 किलो पास्कल एट 298 केल्विन। फर्दर 18 ग्राम ऑफ वाटर, अब केस टू, अब ये लोग क्या बोलते हैं, उसमें बाद में 18 ग्राम वाटर ऐड कर दिया, वाटर ऐड किया ना, सॉलिड नहीं, तो सॉलिड अगर वो तो 30 ग्राम ही रहेगा, लेकिन जो वाटर था वो 90 प्लस 18 हो गया, दैट इज 108 ग्राम। और ये जो वीपी है, सॉल्यूशन का ही वीपी है। अब मुझे इतना बताओ, पहले जो वीपी था ये भी सॉल्यूशन का ही था, तब उसमें 30 ग्राम सॉल्यूट था, 90 ग्राम वाटर था। अब उन्होंने क्या किया, वाटर डाल दिया, वाटर डालने से कंसेंट्रेशन इंक्रीज होगा कि डिक्रीज होगा, पहले मुझे बताओ। वाटर डालने से कंसेंट्रेशन डिक्रीज होगा, तो कंसेंट्रेशन यहां पर डिक्रीज हो रहा है, तो अब जो सॉल्यूशन का वीपी होगा वो 2.8 से ज्यादा होगा कि कम होगा। कंसेंट्रेशन बढ़ता है तो वीपी कम होता है, वो हमें पता है। तो यहां पे तो कंसेंट्रेशन कम हुआ तो वीपी थोड़ा इंक्रीज होगा, तो यहां पे जो वीपी हो गया वो 2.9 किलो पास्कल। बात समझ आ रही है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। अब इसमें आपको फाइंड क्या करना है, ये दोनों जो वीपी दिए हैं वो सॉल्यूशन के ही दिए हैं, तो इसमें आपको P1 नॉट फाइंड करना है। P1 नॉट मतलब प्योर सॉल्वेंट का वीपी, और सॉलिड कौन है वो भी बतानी है, मतलब उसका मोलर मास भी फाइंड करना है। ऐसा सब है विच इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अब इसको हम सॉल्व कैसे करेंगे, ओके? तो सबसे पहले दो केस है, तो क्या करना चाहिए, तो इसमें आप देखो ये 2.8 है और ये 2.9 है, मतलब जो चेंज आ रहा है वो माइनर चेंज आ रहा है, 0.1 का चेंज आ रहा है। इट मींस ये जो सॉल्यूशन है दैट इज डाइल्यूट, ये डाइल्यूट सॉल्यूशन हो गया। तो इसमें हम थोड़ा सिंप्लीफिकेशन इजी हो जाए ऐसा करेंगे, मतलब इसमें हम निगलेक्ट करेंगे इसको निगलेक्ट करेंगे सॉलिड को, उसके मोल को। यहां तक जाएंगे तो सिंप्लीफिकेशन बहुत कॉम्प्लिकेटेड होने वाला है, तो बेटर है मैं थोड़ा आपको बीच का रास्ता दे रहा हूं, ओके? तो यहां से बस यहां तक आपको आना है, आ सकते हो? ओके, यहां आने के बाद ये जो टर्म है इसको क्या कर दो, निगलेक्ट कर दो, ए टर्म को निगलेक्ट करना है बस। तो फाइनली आपकी फॉर्मूला हो जाएगी नॉट माइनस P1 अपॉन P1 नॉट इज इक्वल टू WT2 M2 WT1 और M1, बस यहाँ नीचे नहीं आना है, 1 प्लस के कॉन्सेप्ट पर नहीं जाना है, एज इट इज इनवर्स वाला कॉन्सेप्ट भी नहीं है, ओके? यहाँ तक आ जाना है और इसको मैंने निगलेक्ट कर दिया। अब इसमें 1 by 1 पहले आप ले लो केस वन की सारी वैल्यू इसमें डाल दो, तो P1 नॉट आपको फाइंड करना है, P1 दैट इज 2.8, P1 नॉट WT2 दैट इज 30, M1 18 मोलर मास ऑफ वाटर, M2 आपको फाइंड करना है और WT1 90, ओके? ए केस 1, इक्वेशन नंबर 1। उसके बाद केस 2 में P1 नॉट माइनस 2.9 अपॉन P1 नॉट इज इक्वल टू, फिर से एक बार 30 into 18, ये तो सेम रहेगा, M2 as it is, और जो 90 है उसकी जगह 108, इक्वेशन नंबर 2। और इन दोनों का रेशियो है, और रेशियो से आप देखो 30 कैंसिल, 18 कैंसिल, M2 कैंसिल, यस ये भी गया, और साथ में ए P1 नॉट भी जाएगा, तो फाइनली
therefore P1 naught minus 2.8 upon P1 naught minus 2.9 is equal to 1 upon 90 नीचे आ जाएगा और 108 ओवर और इस बेस पे इसको सॉल्व करना है। तो सबसे पहले आपको जो आंसर मिलेगा वो P1 naught मिलेगा और याद रखना ये P1 naught है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देना P1 naught का जो आंसर है दैट इज प्योर अब प्योर का वीपी सॉल्यूशन से तो ज्यादा ही होगा तो आपका जो आंसर है दैट मस्ट बी ग्रेटर देन 2.8 एज वेल एज 2.9 यस उससे ज्यादा होगा 2.9 से इन शॉर्ट ज्यादा होगा और P1 naught आपको मिल गया और ये वैल्यू 1 या 2 दो में से कहीं भी रख दो तो उसके बाद आपको M2 मिल जाएगा क्लियर तो इस बेस पे ये सम आपको सॉल्व करना है। तो फर्स्ट जो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी थी इसके न्यूमेरिकल हो गए एक्सरसाइज के इसके बाद बॉइलिंग पॉइंट और फ्रीजिंग पॉइंट के न्यूमेरिकल हम देखेंगे एक ही लेक्चर में और एक लेक्चर हम देंगे ऑस्मोटिक प्रेशर और साथ में एक्सरसाइज में कुछ क्वेश्चंस है उसके बारे में भी हम डिस्कशन कर लेंगे लाइक चैप्टर 2 जो है वो 2-3 लेक्चर में आपका परफेक्ट होने वाला है और उसके बाद हम नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे मे बी इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। ओके थैंक यू वेरी वेरी मच।